और हरियाणा के बाद खबर मेघालय से, जहां पिछले 15 दिनों से कोयले की एक खदान में फंसे 15 लोगों के रेस्क्यू के लिए नेवी के गोताखोरों की एक टीम आज मेघालय पहुंच गई है। भारतीय नौसेना ने अपने 15 सदस्यों की इस टीम को रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए तैयार किया है। इससे पहले राहत बचाव काम के लिए बड़े पंप भी मौके पर भेजे जा चुके हैं। कोल इंडिया समेत कई विभाग राहत और बचाव के काम में जुटे हुए हैं, लेकिन अब तक खदान में फंसे लोगों को निकाला नहीं जा सका है। वहीं भारी बर्फबारी ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है। उत्तरकाशी का हर्सिल भी बर्फ की चादर से पूरी तरह से ढका नजर आ रहा है। हरे भरे दिखने वाले पेड़ों पर भी बर्फ की परत जम गई है और दूर दूर तक सिर्फ बर्फ ही बर्फ नजर आ रही है। हालांकि बर्फबारी होने से सैलानियों में जबरदस्त उत्साह भी देखा जा रहा है, लेकिन ज्यादातर लोग बर्फबारी की वजह से रास्ते में ही फंसे हुए हैं। हालांकि सैलानी खुश भी हैं ऐसी जगह जाकर, लेकिन जो रास्ते में हैं वो सैलानी फंसे हुए हैं। कश्मीर का गुलमर्ग भी बर्फबारी से पूरी तरह सफेद चादर से ढका नजर आ रहा है। वहां जहां देखो दूर दूर तक बर्फ ही बर्फ दिखाई दे रही है। गुलमर्ग में बर्फबारी होने से सैलानियों में जबरदस्त उत्साह देखा जा रहा है। कई झरने जमे हुए नजर आ रहे हैं। कई मकानों की छत से टपकता पानी भी जम गया है, लेकिन दूर तक बर्फ की चादर में ढका ये पूरा इलाका नजर आता है। जम्मू कश्मीर के लद्दाख में भी खून जमा देने वाली ठंड पड़ रही है। लेह के आसपास न्यूनतम तापमान -18 डिग्री तक पहुंच गया है। ठंड की वजह से वहां नदियां और नाले भी जमने लगे हैं। पारा गिरने के साथ साथ लोगों की मुश्किलें भी यहां बढ़ गई हैं। बर्फ की वजह से लद्दाख के ये इलाके साल में करीब 6 महीने बाकी दुनिया से अलग थलग पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से लोगों के सामने खाने पीने की चीज़ों के साथ दूसरी ज़रूरी चीज़ों की भी समस्या पैदा हो जाती है। और कई झरने भी जम रहे हैं। बहती इस नदी में कई जगह जमा बर्फ भी देखा जा सकता है। हालांकि ऐसे जनजीवन भी बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। खास बात यह है कि इस इलाके में जबरदस्त ठंड और बर्फबारी की वजह से यह इलाका दूसरे और इलाकों से कट जाता है। यहां तक कि नदी नाले तक जम रहे हैं और इन तस्वीरों में भी नदी में जमी हुई बर्फ को बहते हुए देखा जा सकता है। और इसी तरह से पूरे उत्तर भारत में सर्दी का सितम लगातार जारी है। राजधानी दिल्ली में भी ठंड ने लोगों की जिंदगी को मुश्किल बना दिया है। आलम यह है कि दिल्ली में सर्दी पिछले कई सालों के रिकॉर्ड तोड़ती नजर आ रही है और न्यूनतम तापमान 6 डिग्री तक पहुंच चुका है, जबकि मौसम विभाग ने 31 दिसंबर तक लोगों को सर्दी से राहत न मिलने का भी दावा किया है। सर्दी के साथ ही दिल्ली में प्रदूषण का स्तर भी अब और ज्यादा खराब होता जा रहा है, जिसका असर जनजीवन पर पड़ रहा है। दिल्ली में ठंड का कोहराम लगातार जारी है। इस वक्त मैं इंडिया गेट पर मौजूद हूं, जहां का टेम्परेचर इस वक्त 6 डिग्री है। अगर कल की बात की जाए तो कल यह 7 डिग्री था, यानी कि स्थिति समान बनी हुई है। मौसम विभाग का अनुमान है कि 31 दिसंबर तक ठंड बढ़ सकती है। वहीं क्षेत्रीय मौसम विभाग के मुताबिक आज पारा 3 डिग्री भी पहुंच सकता है। अगर एयर क्वालिटी की बात की जाए तो CPCB के अनुसार अगर हवा की गति बढ़ी तो अगले 2 दिन में स्थिति में सुधार हो सकता है। इस वक्त दिल्ली का ओवरऑल एयर क्वालिटी 369 है। वहीं शिक्षा निदेशालय द्वारा भी निर्देश दिए गए हैं कि बच्चों को आउटडोर गतिविधि ना करने दें। वीडियो जर्नलिस्ट विवेक मटपाल के साथ अंजलि गुप्ता, न्यूज़ 18 इंडिया, दिल्ली। उधर अमेरिका के मिनेसोटा में लगातार हो रही बर्फबारी ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी है। भारी बर्फबारी की वजह से हालात इतने खराब हो गए हैं कि सड़क पर गाड़ियों का चलना भी मुश्किल हो गया। सड़कों पर बर्फ की मोटी चादर जम गई। इस दौरान कई गाड़ियां बर्फ में फंसी नजर आ रही है, जिन्हें वहां से निकालने के लिए पहले उनके नीचे जमी बर्फ को हटाना पड़ा है। सड़कों पर जमी बर्फ को मशीनों की मदद से साफ किया गया है। वहीं विजिबिलिटी भी कम होने की वजह से इसका असर यातायात पर पड़ रहा है। बर्फबारी का असर गाड़ियों की रफ्तार पर भी पड़ा और रास्ते में कई गाड़ियां फंसी नजर आई। जबरदस्त बर्फबारी अमेरिका में भी, और मिनेसोटा इलाके की ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां रास्ते में ही कई गाड़ियां फंस गई है।
मशीनों के जरिए रास्ते की बर्फ हटाई जा रही है ताकि यातायात आगे बढ़ाया जा सके। लेकिन कई गाड़ियां रास्ते में ही जमी हैं, जिनके नीचे से पहले बर्फ को काट कर हटाया जा रहा है ताकि गाड़ी वहां से आगे बढ़ सके। और रास्तों को साफ करने के लिए बड़ी तादाद में मशीनें लगाई गई हैं। अमेरिका के ह्यूस्टन और टेक्सास में भी बवंडर ने कई इलाकों में भारी तबाही मचाई है। बर्फबारी और तेज बारिश ने लोगों की जिंदगी को मुश्किल बना दिया है। देर रात तेज बारिश के बाद सड़क पर फिसलन बढ़ गई और इस वजह से हादसों का खतरा भी बढ़ गया है। बारिश इतनी तेज थी कि कई इलाकों में सड़कों पर पानी भरा नजर आया। वहीं बर्फबारी के बाद आलम यह हो गया कि हरे भरे पेड़ भी सफेद बर्फ की चादर से ढके नजर आने लगे। बवंडर के गुजर जाने के बाद सड़कों पर जमी बर्फ को हटाने का काम भी शुरू कर दिया गया, जिसे एक मशीन की मदद से पूरा किया गया है। इस दौरान एक आदमी एक इमारत के बाहर जमा बर्फ को हटाने की कोशिश भी करता नजर आ रहा है। मशीन के जरिए यह बर्फ हटाने की कोशिश जारी है। जबरदस्त बर्फबारी और तूफान के बाद जनजीवन पर इसका जबरदस्त असर पड़ा है। मशीनों के जरिए रास्तों को साफ करने की कोशिश की जा रही है। अमेरिका के कई इलाकों में जनजीवन प्रभावित हुआ है। उधर फ्रांस में भी बर्फीले पहाड़ का एक हिस्सा गिरने के बाद उसमें 12 साल का बच्चा दब गया। यह घटना जमीन से 7,500 फीट की ऊंचाई पर हुई है। बच्चा करीब 40 मिनट तक बर्फ में जिंदगी और मौत की जंग लड़ता रहा, लेकिन उसने हार नहीं मानी। बचाव दल ने भी अपनी कोशिशें जारी रखी। चुनौती थी कि बर्फीले पहाड़ पर उस बच्चे को आखिर कैसे ढूंढा जाए। इसके लिए खोजी कुत्तों की भी मदद ली गई। बच्चे को ढूंढने में मुश्किल इसलिए भी आ रही थी क्योंकि बर्फ का जितना बड़ा हिस्सा टूट कर गिरा था, उससे पता लगाना मुश्किल था कि बच्चा बर्फ में घसीटते हुए आखिर कहां तक पहुंच गया होगा। बच्चा 40 मिनट तक वहीं दबा रहा और इसके बाद आखिरकार उसे तलाश लिया गया और कुछ देर बाद ही उस बच्चे को सुरक्षित बाहर भी निकाल लिया गया।